अस्सलामुअलैकुम। उम्मीद करते हैं सब व्यूवर खैरियत से होंगे। नादर बलोच गोट फार्म माशाल्लाह से आज आपको नाची दिखा रहा हूँ माशाल्लाह से। बकरी और हवाना भी दिखाता हूँ माशाल्लाह से। बहुत दूध वाली है और गबन तैयार है, सोने वाली है माशाल्लाह से। कुछ दिन बाद ये सोएगी और माशाल्लाह से दांतों में 6 दांत है, नई है अल्हम्दुलिल्लाह। जो ही दोस्त ख़रीदना चाहता है हमसे रब्ता करें। मेरा रब्ता नंबर है 0333 213 44 24। नादर बलोच गोट फार्म। 15 अप्रैल है, चौथा महीना 2020 है अल्हम्दुलिल्लाह। और आज आप देख सकते हैं माशाल्लाह से हमारे पास काफ़ी नाची हैं, राजनपुरी हैं, बकरे खस्सी भी हैं अल्हम्दुलिल्लाह और ब्रीडर भी हैं, मुंदरे लेले भी हैं, मुंदरी भेड़ें भी हैं अल्हम्दुलिल्लाह। जो ही दोस्त ख़रीदना चाहता है हर किस्म का जानवर मिलेगा आपको। बछड़ा भी मिलेगा और गाय दूध वाली भी मिलेगी अल्हम्दुलिल्लाह। नादर बलोच गोट फार्म। हमारी वीडियो एंड तक देखिएगा और तसल्ली से देखिएगा। हमारी वीडियो देखने से पहले हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, बेल आइकन पर प्रेस करें ताकि हमारी हर आने वाली नई वीडियो बआसानी बसौलत आपको मिलती रहेगी। नादर बलोच गोट फार्म इटोरा जामिर या माशाल्लाह से देख सकते हैं। वज़न देखें माशाल्लाह से, छोटे छोटे और माशाल्लाह से बहुत ही खूबसूरत माशाल्लाह से। और ये आप देख सकते हैं माशाल्लाह से चलती फिरती आपको नज़र आ रही है माशाल्लाह से। और वज़न देखें माशाल्लाह से बहुत ही हेल्दी अल्हम्दुलिल्लाह। जो ही दोस्त ख़रीदना चाहता है हमसे रब्ता करें। नादर बलोच गोट फार्म माशाल्लाह से आप देख सकते हैं माशाल्लाह से बहुत ही हेल्दी माशाल्लाह से, बहुत ही वज़न वाली हवाना भी आप देख सकते हैं माशाल्लाह से। और तैयार है, बिल्कुल ही सोने वाली अल्हम्दुलिल्लाह और बिल्कुल ही खूबसूरत माशाल्लाह से, नाची खूबसूरत माशाल्लाह से। और जो ही दोस्त ख़रीदना चाहता है बिल्कुल ही मुनासिब प्राइस आपको सस्ते दामों फ़रोख्त करेंगे इंशाअल्लाह। ये आप देख सकते हैं माशाल्लाह से बहुत ही खूबसूरत 55,000 में आपको फ़रोख्त करेंगे नादर बलोच गोट फार्म। एक ही बात, बिल्कुल ही मुनासिब सस्ते दामों आपको माशाल्लाह से फ़रोख्त करेंगे। और जिस दोस्त को चाहिए वो हमसे रब्ता करें। मेरा रब्ता नंबर है 0333 213 44 24 और मेरा दूसरा व्हाट्सअप नंबर है 0308 900 पूरा 9899। नादर बलोच गोट फार्म। और माशाल्लाह से आप देख सकते हैं बहुत ही खूबसूरत, या माशाल्लाह से देख सकते हैं बहुत ही खूबसूरत। और तो वाला अमीर ये देखे माशाल्लाह से टोरी टोरी अमीर बहुत ही खूबसूरत माशाल्लाह से। और चलती फिरती आपको नज़र आ रही है माशाल्लाह से, प्योर नाची में माशाल्लाह से। और मुनासिब प्राइस भी आपको बता दी है इंशाल्लाह। जो ही दोस्त ख़रीदना चाहता है हमसे रब्ता करें। नादर बलोच गोट फार्म। ये देखिए माशाल्लाह से हवाना देखें खूबसूरत माशाल्लाह से। जो ही दोस्त ख़रीदना चाहता है अल्हम्दुलिल्लाह हमसे रब्ता करें। हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, बेल आइकन पर प्रेस करें ताकि हमारी हर आने वाली नई वीडियो बआसानी बसौलत आपको मिलती रहेगी। नादर बलोच गोट फार्म। दुआ में याद रखिएगा, अपना ख्याल रखिए। ओके, अल्लाह हाफिज़।